तो कैसे हैं आप लोग। मैं नरेश ठाकुर, आपका मेरे YouTube चैनल में स्वागत है। तो आज एक भाई गाड़ी लेके आया अपने पास, दोस्त है, गाड़ी लेके आया मेरे पास। गाड़ी में दिक्कत आ गई है, चूहा घुस गया है, सब तोड़ दिया है अंदर से, वायर वायर काट दिए हैं। तो आपको दिखाता हूँ अभी मैं। ये देखो, इधर चूहे ने ये तार काट दिए, सब इधर काट दिए और सामने भी काट दिए, इधर भी तार काट दिए। आपको दिख रहा हो तो पूरा अंदर ये काट दिए तार, और भी बहुत जगह पे है। ये रबड़ इधर खोल कर दिया, छोटा वो नहीं दिखेगा आपको। इधर भी अंदर काटे हैं तार, और अंदर काल दिखाता हूँ। अभी ध्यान से सुनना। ये ब्लोअर में से आवाज आ रहा है, की गाड़ी है, ब्लोअर में से आवाज आ रहा है। अंदर भी चूहे ने कुछ काम किया है, वो आपको खोल के दिखाता हूँ अभी मैं। तो अभी ये मैं ब्लोअर खोलूँगा और ये केबल खोलना पड़ेगा। तो केबल में एक क्लिप है, ऐसे देख रही हो तो अब दबा रहा हूँ, दिखता है ऐसे दबा के खींच लेने का है। और दूसरा ये तीन नट है, एक इधर और उस साइड का है, 3 नट है। ये मैं खोल के ब्लोअर निकालता हूँ। ये अभी आपके सामने देखो, अभी मैंने खोला, ये कागज के टुकड़े निकले हैं, देखो ये सब चूहे का किया हुआ है। फुल कचरा पेटी भरे जाए। ये देखो, सब नीम के पत्ते, अखबार के टुकड़े, ये सब चूहे के काटे हुए निकले हैं। और भी इसमें थोड़ा टुकड़ा है एक, ये देखो ये सब अंदर था। ये अभी खोला मैंने, और भी मैं देखता हूँ कुछ होए तो। ये अभी ब्लोअर मैंने साफ कर दिया है। ये सब कचरा अंदर से निकला है, ये सब कचरा निकला है अंदर से। अभी वापस मैं फिट कर दूंगा। तो फिट करने के लिए यही वाला कपलर है और ये 3 नट है, वो अंदर लगा देंगे। मैं फिर आपको दिखाता हूँ। और ये पॉइंट है, ये अंदर घुसाने का इस साइड। ये आपको भुंगरी दिख रहा है पाइप, इसमें ये वाला पाइप घुसाने का है अभी। तो चलो मैं पहले फिट कर लेता हूँ। तो ये अभी मैंने फिट कर दिया, कंप्लीट कर दिया। आप आवाज़ सुनना पहले कैसे आ रहा था। ये अभी का आवाज़ है, पहले का आवाज़ आपने सुना था, ये अभी का आवाज़ है। और ग्लोव बॉक्स खोलने के लिए कुछ दिक्कत नहीं है ऐसा। फिर नॉर्मल से ऐसे लॉक है, वो अंदर रख देने के, वो अंदर पुश वाले बटन आते हैं, वो लगा देने के। वो आज बाद में आपको दिखाता हूँ फिट करके। तभी ये मैं ग्लोव बॉक्स फिट कर रहा हूँ। तो इसको क्रॉस में ऐसे फिट करके ऐसे लगा देने का। इधर होल है, दिख रहा हो तो आपको, होल में बिठा देने का। ये वाला लॉक इधर लगा देने का। फिर इस साइड वाला है, तो इस वाला इस साइड लगा देने का। बाद में अंदर आपको ये होल दिख रहे हैं, इसमें पुश वाले लॉक है, वो लगा देने का, जो इस टाइप के आते हैं। तो इसको अंदर ऐसा होल में फिट कर देने का। फिर ऐसा दबा देने का। ये हो गया फिट। सभी अभी फिट कर दिया है हमने। वायर जो कटे हुए थे वो भी जॉइंट कर दिया सेलो टेप मार के अच्छी तरह से। और ब्लोअर भी खोल के साफ कर दिया, फिट भी कर दिया अच्छी तरह से। ये भी आपको सुना दिया, सब दिखा दिया। तो आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू फॉर वॉचिंग।